हेलो। हेलो। हाँ जी सर, क्या हाल है? हाँ जी सर, बिजी तो नहीं है सर? नहीं नहीं। नहीं, मुझे लगा आपने थोड़ा फोन जल्दी आप उठा लेते हैं, लेकिन बट आज मुझे लगा क्या पता बिजी ना हो। नहीं, दूसरे कमरे में था ना। अच्छा अच्छा अच्छा, तो शिफ्ट कर गए सर गुड़गांव में? हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके सर। वो वही थोड़ा सा फीडबैक देना था एक्चुअली। मैंने आपको बताया था ना कि मेरा बैक पेन भी कर रहा है और अभी तो वही है कि मैं आपने फिर मुझे बोला था कि अब खाने के साथ में पानी मत पियो, खाने से 1 घंटा पहले पियो। तो सर वो पिया तो और वॉक एंड रेस्ट थोड़ा ज्यादा करो, तो मैंने किया। फायदा मतलब ऐसा हुआ कि 2 दिन तो ठीक था, लेकिन सर मैं क्या नोटिस कर रहा हूँ, जैसे कि जो मैं जो एक्चुअल जो मेरी डाइट थी, जैसे कि मैं ब्रेकफास्ट में 4 पराठे खाता था, फिर दोपहर में दाल चावल थोड़ी सी सब्जी ले लिया, और फिर रात में भी कम से कम 4 रोटी में खाता ही था। तो अब अगर मैं प्रॉपर इतना खाता हूँ और साथ में थोड़ा सा जो मीठा वीठा है वो सब तो खाता ही था, तो इन केस अब ये 3 टाइम अगर मैं तो मुझे वो गैस जो है वो फॉर्म हो ही रही है। और दूसरी चीज ये कि स्टूल, अब मेरा मोशन, एक तो पहली बात, पहले पेट मतलब ठीक है वो टाइम मेरा वो गड़बड़ रहता था, सुबह नहीं रहता, जनरली वो दोपहर में मेरा मोशन मेरा होता है। बट ये है कि अब स्टूल जो है ना वो फॉर्म नहीं हो रहा है, मतलब बहुत थोड़ा सा एकदम लाइट, मतलब हल्का सा ही जाता है थोड़ा सा। एक तो ये चीज हो गई, और अभी मैं 2 दिन से देख रहा हूँ कि मेरे काफ मसल्स और ये पूरे बॉडी में ना ऐसे लग रहा है जैसे नमनेस टाइप का हो गया, जैसे लग रहा है कि कुछ इनफैक्ट कल हैंड में भी ऐसे, दोनों हाथों में भी थोड़ा सा ये लगा। तो पानी का इंटेक तो मेरा वही है, 3 गिलास ही है 1-1 घंटा पहले। नहीं तो कभी लास्ट जैसे टाइम थोड़ा पानी बढ़ाया कब था? लास्ट टाइम पानी बढ़ाया था वो तो 1 वीक पहले ही बढ़ाया। तो अगर 1 वीक से ज्यादा हो गया है तो उसको पानी को बढ़ा लीजिए एक बारी। तो नमनेस वगैरह वो भी एक सिग्नल है कि पानी कम हो रहा है। अच्छा। और बैक पेन भी जब होती है ना उस समय भी पानी बढ़ा सकते हैं। अगर आपको मतलब 4-5 दिन हो चुके हैं, कोई जरूरी नहीं है 7वें दिन ही बढ़ाना है। जब भी आपको अनकंफर्टेबल लगना शुरू हो तो जो भी आपका एग्जिस्टिंग सिस्टम हो उसका रिवर्स कर दो। अच्छा अच्छा सर, एक चीज ये भी मैंने नोटिस किया है कि जैसे मतलब भून का डाइट जो है मतलब कम होती जा रही है, कम मतलब आपका हाइट जैसे कितनी है? वही 5 फुट 8 इंच। 5'8" और वेट कितना है? वेट तो 57 हो गया, 59 था, अभी 57 फिर से कम हो गया। उसकी चिंता मत करिए। वेट का तो मैंने आपको बताया था, महीने 1 महीने के बाद अपने आप बढ़ना शुरू होता है। बट आप अपना खाना कम कर लो। अच्छा। अगर आप 4 और परांठे वगैरह खा रहे हैं ना, तो दैट इज ऑन द हायर साइड। एज जब हम बचपन में थे ना, तो बचपन में हम मतलब छोटी उम्र, मेरी हाइट भी 5'5" है, तो उस समय हम 5-5, 6-6, 7-7 परांठे भी खा जाते थे। बट जो आज का सिचुएशन है वो ये है कि लोगों से बात करने के बाद में एक ही चीज समझ में आती है कि आप कुछ भी गलत लोगे, फालतू लोगे, वो इन्फ्लेमेशन पैदा करेगा कहीं ना कहीं। और आप पानी भी ले रहे हो खाने के साथ में कभी कभी, तो वो भी ऐड हो जाता है। करेक्ट करेक्ट। तो आपकी जो स्टमक है ना उसका तो साइज 200-250 ग्राम होता है, तो वो स्ट्रेच ज्यादा होगा। अगर कुछ जरूरत से ज्यादा होगा तो वो भी नुकसान करेगा। अच्छा अच्छा सर, मैंने ना अभी वो 2-3 दिन से थोड़ा सा दूध के साथ में जैसे कभी हलवा बन गया कुछ है तो वो भी ले लेता था। तो आपने तो हालांकि मना ही किया था कि दूध नहीं लेना, मतलब कभी वंस इन अ वाइल चलो, कभी है कि हाँ ठीक है 10-10 एक वीक 10-10। मैं ये देखा था कि 1 महीना हो गया मुझे आज से 8 तारीख का, तो उस 1 महीने में मेरे वो 15-20 डेज बहुत अच्छे थे, मतलब वो तो ऐसा लगा कि एकदम सही। फिर से अब वही रिकरिंग करने लगा, तो फिर आपने बोला कि नहीं ठीक है, इट्स इंडिकेशन कि हाँ भाई बॉडी हील अप हो रही है। लेकिन अभी एक तो ये पेन अलग रहता है, मतलब स्टमक में लेफ्ट एंड राइट में, तो वो ऐसा लगता है कि जैसे स्वेलन आ गई है इंटेस्टाइन में थोड़ा सा। एक तो वो है, अब ये है कि मैं एक्सरसाइज करूँ वो करूँ तो फिर वो गैस रिलीज, और गैस इनफैक्ट में ऐसा हो गई है। और अब जो है दिन भर में अगर जैसे थोड़ा सा मैं
अब 5 मिनट वॉक और वो 5 मिनट रेस्ट अभी वो जैसे नहीं हो पा रहा है इनकेस, और अगर मैं लॉन्ग स्ट्रेच ऐसा कुछ पॉइंट्स है एक्यूप्रेशर के अगर वो दबाता हूँ तो फिर डकार मतलब फिर आती है मुझे, और जब डकार आती है ना तो वो बर्निंग सेंसेशन भी रहता है, जलन भी रहती है मेरे डकार में साथ में। तो ये चीज मैंने थोड़े से नोटिस की है, तो मुझे भी ये लग रहा है कि इस चीज को ध्यान रखिए कि आपका जो ब्लड होता है वो सिर्फ 6-7% होता है बॉडी वेट का, और जो सेल्स में फ्लूइड होता है वो करीब 65% तो टोटल का होता है, तो 50% से तो ऊपर हो जाता है बॉडी वेट का। तो उस तरीके से अगर आप देखेंगे तो हम जो भी काम करते हैं ना, ये सेल्स में नहीं, जो भी चेंजेस होना होता है आपके शरीर के अंदर वो होता है ब्लड के थ्रू। तो अगर ब्लड हमारा 6 to 7% है तो उसके अंदर फ्लूइड को निकाल दोगे तो मिनरल जो रह जाएंगे वो तो बहुत ही कम रह जाते हैं, वो तो हार्डली आधा किलो भी नहीं रहते। तो उसी हिसाब से बॉडी के जो सिस्टम खराब हुआ होता है वो धीरे धीरे करके चेंज होता रहता है। अभी एक जो क्वेश्चन बार बार रेज होता है ना, वो ये है कि स्टूल हमेशा ठीक नहीं आ रहा, कभी कंसिस्टेंसी अच्छी होती है, कभी पतला है, कभी मोटा है, कभी कैसा है, कभी कैसा है। तो उसका भी ये है कि जब भी कोई बॉडी में चेंज होगा, अच्छे के लिए या खराब के लिए, तो स्टूल की कंसिस्टेंसी तो चेंज होगी। तो नोबडी शुड एक्सपेक्ट कि वो आपका महीने के पूरा का पूरा महीना कंसिस्टेंसी अच्छी रहेगी। आप पानी का इंटेक बढ़ाएंगे, आपकी कंसिस्टेंसी भी अच्छी हो जाएगी, और स्टूल जो थोड़ा थोड़ा करके है वो भी फर्म भी हो जाएगा, और जो साइज भी है उसका अगर गोला कहें तो बड़ा हो जाएगा। बट वो हमेशा चेंज होता है, पानी को फिर चेंज करोगे फिर चेंज होता रहेगा। कभी पानी कम करके वैसी कंसिस्टेंसी आ जाती है, कभी ज्यादा करके आ जाती है। तो बॉडी इज कंटिन्यूअसली ट्राइंग टू इम्प्रूव। तो उस इम्प्रूवमेंट के चक्कर में भी चेंजेस होती रहती हैं कंटिन्यूअसली। जो आपको पहले 10-5 दिन या 15 दिन का आप कह रहे हैं ना फीडबैक, वो एक इल्यूजन कह लीजिए, क्या है मुझे खुद नहीं समझ में आता। वो फीडबैक और वो जो चीज है ना, वो हर कोई मतलब ऑलमोस्ट 80% लोग कहते हैं कि शुरू के 5-10 दिन में जो बेनिफिट हुआ था वो नहीं है, और आप दोबारा से वो पूरी एफर्ट करते रहते हैं पर नहीं होता वो। इनफैक्ट मैंने भी आपको कुछ एक आधा एग्जांपल शायद शेयर किया था, मेरे साथ भी ऐसा है कि जितना 10 दिन में शुरू में बेनिफिट होता है उसके बाद उतना नहीं लगता है। या तो वो साइकोलॉजिकल एंगल होता है कि आप बहुत परेशान थे तो उसमें 50% इंप्रूवमेंट भी 100% लगने लगती है, और या फिर वो जो मैं कह रहा हूँ कि वो ब्लड के थ्रू ही होता है। तो जब आप एकदम से इंप्रूवमेंट होती है ब्लड की, तो फिर वो सेल्स में उसको चेंजेस करता रहता है, और धीरे धीरे करके ब्लड फिर दोबारा से वैसा होता रहता है। हाँ करेक्ट, क्योंकि सर वो उस टाइम पे तो ऐसा था कि जब स्टार्ट किया था तो इतना बढ़िया मुझे उसका रिजल्ट मिला था कि डकार भी नहीं आ रही थी, प्रॉब्लम कुछ नहीं हो रहा था। इनफैक्ट भूख मेरी सडनली इतनी बढ़ गई थी कि मैं रात में भी 5-5 रोटी खा ले रहा था। लेकिन अभी मैं जब से देख रहा हूँ ये 4-5 दिन से, अब उसमें एक्चुअली थोड़ी सी मेरे साइड से वो कंटिन्यूटी बनी हुई थी, बहुत अच्छा था। थोड़ा सा वो ब्रेक भी हो गया था, वॉक एंड रेस्ट भी नहीं कर पाया था, और थोड़ा टाइमिंग गैप हो गया था। तो जैसे वो एक बॉडी में सेट हो गई, रिदम में आ गई थी, और बस वो कंटिन्यूटी ब्रेक हुई, उसके बाद से फिर वो थोड़ा थोड़ा करते करते, और अब मुझे ये लग रहा है कि एक बार वो फिर से मैं उसको ट्रैक को फॉलो करूं, लेकिन अब वो होता क्या है कि वो फॉलो करता हूँ फिर किसी दिन कभी कुछ हो जाता है। नहीं, मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि ये जो आप कह रहे हो कि आपने उसकी कंटिन्यूटी को नहीं मेंटेन किया, कंटिन्यूटी को अगर आप मेंटेन भी करोगे तो भी आपको 100% रिजल्ट नहीं मिलेंगे, नहीं मिलेगा। हाँ जैसे तो इसलिए उसकी तरफ मत जाओ कि आप अगर ठीक कर, मतलब हम क्या करते हैं कि हमेशा अपने को देखते रहते हैं कि हम गलत कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं होता, वो बॉडी का चेंज होने का एक प्रोसेस है, वो चेंज होती रहेगी। तो आप उसको हमेशा ये दिमाग में लेके चलोगे कि आप ठीक नहीं कर रहे, तो फिर आप उसी पैटर्न पर आ जाओगे। जैसे कोई डाइट बता देता है या कोई एक्सरसाइज बता देता है, उससे फायदा होता है, तो फिर हम हमेशा ये सोचते रहते हैं कि अब जो फायदा कम हुआ है तो उसकी वजह है कि कंटिन्यूटी मेंटेन नहीं किया, जबकि ऐसा नहीं है। वो बॉडी का एडजस्टमेंट का प्रोसीजर है। नहीं वो सर यही है, मतलब अभी तक तो ऐसा कोई प्रॉब्लम मतलब ठीक था, मतलब वो तो इतनी ज्यादा नहीं थी। लेकिन हाँ अब ये है कि गैस जो है ट्रैप्ड हो गई, मतलब इनफैक्ट पहले तो क्या है कि डकार गैस जो है या तो मुंह से निकले और या तो फिर नीचे से पास हो। अब वो दोनों ट्रैप हो जाती है, वो फिर पीछे बैक में चला जाता है, हेड में चला जाता है, तो और प्रॉब्लम हो जाती है। आप एक काम करो, खाने को ना 2-3 कर दो, 8 रोटी खाओ 2-3 दिन के लिए,
और दूसरा अल्टरनेटिव ये है कि अगर आपको 3-3 खानी है या 4-4 खानी है तो फिर आप 2 बारी पर आ जाओ खाने पर, एक 10 बजे और एक 6 बजे, 2-3 दिन के लिए वो करो तो दैट में ऑल्सो हेल्प। अच्छा सर, मैं फास्ट भी कर सकता हूँ क्या? हाँ हाँ, फास्ट में फिर लेकिन पानी तो ले ही सकता हूँ? नहीं फास्ट में पानी भी छोड़ दो आप, जिस दिन भी हाइड्रेट करो, जैसे अभी दिन हो गए हैं तो अभी बेशक आज ही हाइड्रेट कर लो, कल उसके बाद पूरा खाना भी छोड़ दो और पानी भी छोड़ दो, ना एक दाना खाना है और ना एक बूंद पानी पीना है, और वॉक एंड रेस्ट मैक्सिमम करो। तो फास्टिंग उसी दिन करो जिस दिन आप वॉक एंड रेस्ट करने के लिए फ्री हो, कहीं कोई एंगेजमेंट ना हो। तो बल्कि अगर ओके। आपको बहुत सब्सटेंशियल बेनिफिट चाहिए तो आप पूरा दिन वॉक एंड रेस्ट करो। जैसे 16 घंटे हम जागते हैं तो 8 घंटे कंटिन्यूस वॉक एंड रेस्ट, और बीच बीच में एक एक घंटे के बाद में एक एक घंटा कंप्लीट रेस्ट। मतलब जैसे पहला 1 घंटा वॉक एंड रेस्ट, दूसरा घंटा कंप्लीट रेस्ट, फिर 1 घंटा वॉक एंड रेस्ट और 1 घंटा कंप्लीट रेस्ट। ऐसे करके 16 घंटे कर दो तो उसका बेनिफिट जो है ना बहुत ही मतलब क्लास ही अलग होती है उसकी। ओके, तो फिर ये अच्छा वॉक एंड रेस्ट में जैसे मैं इसमें जैसे आप ये सजेस्ट करते हो कि मॉर्निंग में आप उठ जाओ और फिर वो वाला ज्यादा पैटर्न ज्यादा बेनिफिशियल होगा कि 5 मिनट वॉक एंड 5 मिनट रेस्ट, या फिर ये कि 5 मिनट वॉक करिए, आधा घंटा आप लेट जाइए, 1 घंटा लेट जाइए, मतलब जो भी 15 मिनट्स, मोर देन 5 मिनट्स अगर आप रेस्ट करते हैं नहीं, तो अगर मोर ये। देन 5 मिनट्स करते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, हम्म। ओके ओके, ठीक है सर। तो फिर ये हाँ चलो, ये भी मैं ट्राई करता हूँ। अभी वही सोच रहा हूँ कि एक दिन क्योंकि मैंने एक चीज ये भी नोटिस की है, जैसे क्या होता है कि अब जैसे मैंने कल का खाया हुआ है, ठीक है, अभी मेरा पेट एकदम भारी भारी सा है, और होता क्या है कि जब गैस मेरी अभी मेरे अंदर गैस काफी है, तो होता क्या है ना, पेट सिकुड़ जाता है। और जब क्या होता है कि गैस एकदम पेट एकदम गैस वैस निकल गया, मोशन पूरा क्लियर हो गया, और फिर अगर जब गैस आपके को हम स्वीट्स रोज हल्की हो रहे हैं क्या? मीठा रोज हो रहा है? अभी जैसे मैं थोड़ा सा वही घी और गुड़ ये इसी तरह का ले लेता हूँ, अभी तो सब खत्म हो गया, लड्डू वड्डू सोच रहा था बाहर जाऊंगा लेके नहीं, आऊंगा। आप हाँ। देखो, मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन, मैं खुद अपना पेट से थोड़ा सा मैं भी परेशान रहता हूँ। टू बी फ्रैंक, कई बार क्या होता है कि कॉल लंबी चलती है और घंटा घंटा बैठे रहते हैं, उस समय वॉक एंड रेस्ट करना होता है, कई बार डिस्कशन इसी लाइन पे चल जाता है कि वॉक एंड रेस्ट नहीं होता। मैं खुद फील कर रहा हूँ कि मेरा वॉक एंड रेस्ट नहीं हो रहा प्रॉपरली। परंतु दूसरी जो चीज है वो ये है कि पेट जो फूलने का किस्सा होता है कि ट्रैप्ड लगता है, लगता है कि नीचे नहीं मूव कर रहा, उसका कहीं ना कहीं कनेक्शन होता है आपके शुगर इंटेक से। तो आपको शायद मैंने पहले भी मेंशन किया था कि शुगर को हाँ। आप 1-2 दिन बंद करके देखो कि आपका पेट अंदर जाता है या नहीं जाता, और शुगर से ही बाहर आता है क्या। मैं ये नहीं कह रहा कि शुगर खाना छोड़ दो, आई एम जस्ट सेइंग कि उसको ऑब्जर्व करो, क्योंकि ये चीज मैं काफी टाइम से अब ऑब्जर्व कर रहा हूँ। अब मैं जब यहाँ शिफ्ट हुआ था ना, तो आई वाज शुरू के 2-3 दिन मैंने क्या किया कि ब्रेड ली 5-6 और एक टिक्की मक्खन ली, आधी टिक्की मक्खन 5 ब्रेड के साथ ले लिया, तो दिन में 2 बार ही मैंने खाना खाया। तो उससे मैं आई वाज फीलिंग ओके। फिर उसके बाद मैंने क्या करना शुरू कर दिया, एक बिस्किट का पैकेट बड़ा सा, करीब मेरे ख्याल से 200 ग्राम के आसपास होगा, 150-200 ग्राम का, वो खाना शुरू कर दिया साथ में। धीरे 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 करके ब्लोटिंग या जो पेट फूलने वाला होता है वो किस्सा फिर चालू हो गया। और शुगर जब जब नहीं ले रहे ना, अब आज का था कि शुगर कम लेना, पर आज भी मैंने वो कुछ खा लिया, खीर टाइप से बना के चावल का, चावल और दूध काफी ले लिया मैंने भी, काफी दिन हो गए थे। तो वैसे भी वो यहाँ गैस नहीं थी, तो अभी कल परसों ही गैस लगी है। तो उस समय तक मेरे लिए आई वाज फोर्स्ड कि भाई रेडीमेड टाइप से ब्रेड और बटर ही ले लिया जाए। तो मैंने कहा ज्यादा दिन तक कंटिन्यूटी नहीं मेंटेन करनी चाहिए, तो इसलिए मैं अब चेंज के पॉइंट ऑफ व्यू से अलग अलग चीज खाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब शुगर छोड़ो 2-3 दिन के लिए, एंड देन सी। ठीक है ठीक है ठीक आपकी है, मैं समस्या, इसको एक शुगर भी छोड़ो और एक 1-2 दिन के लिए वो भी कर लो, बेशक 2 मील्स ए डे। 2 मील से देना। हाँ हाँ ठीक है, ये भी क्योंकि वही है, जैसे अभी मैंने तो खैर ब्रेकफास्ट किया था 9 बजे, तो अगर मैं 1-2 बजे तक मेरा प्रेशर बनेगा, मोशन बनेगा, तो फिर वो हो जाएगा तो सही है। फिर जब वॉक एंड रेस्ट कर लूंगा तो हल्का हो जाएगा, मतलब नॉर्मल हो जाएगा। 3 बजे भी खा लूंगा ठीक है, लेकिन फिर क्योंकि काम रहता है तो फिर वॉक एंड रेस्ट हो नहीं पाता है। तो अब
फिर रात का खाना है, जैसे कल मुझे इच्छा ही नहीं थी खाना खाने की, जबकि मैंने क्वांटिटी वैसे देखा जाए तो मैं उतना ही खाना ले रहा था जितना कि मैं 10 दिन पहले जब स्टार्ट किया था। तो अब ये लगता है कि अगर मैं कम खाता हूँ तो फिर थोड़ा सही लगेगा, मतलब मुझे ऐसा फील हुआ कि या तो ये है कि अब मैं 2 टाइम्स वाला करूँ या तो नहीं, फिर आप एक चीज को समझो कि आपका जो खाना है वो जितनी एनर्जी पहले बना रहा था उससे तो डबल कर दिया, तो अब आपकी हाँ बॉडी हाँ। को रिक्वायरमेंट भी उतनी नहीं है। ओके। एक तो होता है ना कि आपको एनर्जी नहीं है, तो आपका बॉडी का पूरा सिस्टम ही ऐसे फोर्स करता रहता है आपको ज्यादा खाने के लिए या बार बार खाने के लिए। अब आप आराम से 2 बारी भी खाओगे या कम भी कर दोगे ना 25-30%, तो आपको एनर्जी की प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये नहीं होगा कि आपको भूख लग जाए या आप अनकंफर्टेबल फील करो। मोस्ट लाइकली आपका जो फूड से कन्वर्जन इनटू एनर्जी दैट मस्ट हैव इंक्रीज बाय 100% बाय नाउ। तो आप अगर 50% भी खाना कर दोगे तो भी मेरे को नहीं लगता कोई खास दिक्कत होगी। नहीं ठीक है सर, ये मैं करके देखता हूँ। बस यही था कि मुझे नंबनेस फील होने लगी, मतलब मेरे साथ मेरे फिंगर्स हैंड में और ये काफ मसल में काफी ज्यादा, तो हाँ, मुझे वो वही लगा कि सी इसमें जब मैं कह रहा हूँ ना कि वो सेल आपके रिवर्स करने लगते हैं कि सेल करेक्ट होने लगते हैं, तो उसमें काफी फ्लूइड छोड़ देते हैं। तो जैसे ही किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट हो, कोई भी पेन हो, तो 1 दिन पानी इमीडिएटली बढ़ा दो, बेशक 3 दिन के बाद हो चाहे 4 दिन बाद हो, कोई भी हो। तो जैसे ही आपको कोई भी डिस्कम्फर्ट होता है और आप कम पानी पी रहे हो, 3 गिलास पी रहे हो, तो एकदम से 10-12 पर आ जाओ। वो एक थंब रूल है कि कुछ भी होते ही अपना रिवर्स कर दो। अगर आप खाने के साथ पी रहे हो, खाने से पहले कर दो। अगर आप कम पी रहे हो, 5-6 दिन से ज्यादा हो गए तो 5-6 क्या 3-4 दिन भी हो गए और आप 3 पर ही हो, तो एक बार बढ़ा के देख लो और अगले दिन एकदम कम कर दो फिर। तो बस एक चीज ये नोटिस किया है कि खाने से पहले, जब मैं अभी मैं 3 दिन 4 दिन से भी यही कर रहा था कि खाने के साथ में, तो जब आपने बोला था ना कि खाने से पहले करो करो, तो वो उसके बाद फिर ठीक हो गया था, मतलब 2 दिन तक, मतलब 100% तो नहीं है, बट हाँ ये कि 50% थोड़ा सा आराम मिला था मुझे। तो मैनेजेबल, इट वॉज क्वाइट मैनेजेबल कि हाँ ठीक है चलो कोई दिक्कत नहीं। तो ये लेकिन अब चक्कर क्या हुआ ना, वो अब खाने के साथ अब मैं नहीं लेता हूँ ना, तो फिर मुझे थोड़ी सी वो प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा खाने के साथ में ना 1 घूंट 2 घूंट लेना वो पड़ कोई जाता है। प्रॉब्लम नहीं है, वो कोई प्रॉब्लम हाँ, नहीं है। क्योंकि अब वो पहले तो मैं खाने के साथ पानी लेता ही नहीं था, वो तो 1.5-2 घंटे बाद लेता था। लेकिन अब ये हो गया, जब से मैंने हैबिट, आपने बोले कि नहीं खाने के साथ पानी पीना है, तो फिर मैं लेने लगा हूँ कि मैंने अब खाने के साथ पानी छूट ही नहीं पा रहा है, ये ऐसा हो गया है थोड़ा सा। नहीं, हो बट हाँ जाएगा, ये धीरे कि धीरे करके हो जाएगा। हाँ। आपको मैं बताऊं, ये जो फीडबैक आप दे रहे हो ना कि आपका थोड़ा सा बेटर फील किया जब आपने खाने से पहले लेना शुरू किया, ये फीडबैक आता है कि खाने के साथ लेते लेते भी प्रॉब्लम हो जाती है। अब जैसे बचपन से हम खाने के साथ ही लेते थे, तो उसके बाद एसिडिटी शुरू हुई और बहुत भयानक तक चले गई। उसके बाद हमने सारे फार्मूले अपनाए, वो थोड़ा सा ठीक हुआ, पर फिर दोबारा से हो जाती थी। तो बेसिकली इसको बार बार चेंज करते रहना होगा। अगर एक ही जैसे चलोगे तो प्रॉब्लम आएगी आएगी। वही है सर, बस अब क्या है ना, वो जकड़न टाइप की हो गई है, तो वो जकड़न तो ठीक हो जाएगी, आप अभी पानी का हाँ। इंटेक बढ़ा लो तो वो ठीक हो जाएगा आपका। और अगर ज्यादा जरूरत महसूस हो तो नमक भी डाल सकते हो, 1/4 चम्मच छोटा पानी में। अच्छा अच्छा अच्छा। तो वो भी आपकी बॉडी का जो क्लीनिंग का प्रोसेस है उसको फास्ट कर देती है और आपका यूरिन का कलर भी थोड़ा बेटर हो जाएगा उससे, और उसका फोर्स भी बढ़ जाएगा। यूरिन तो सर, जैसे मैं 3 गिलास ही पानी पीता हूँ अगर दिन भर में, तो मैं तो ये देखता हूँ कि जो 3 बार ही बस यूरिन जाता हूँ, 3 या 4 मैक्स। 4 बार हो जाता होगा, 4। 4-5 बार भी होगा। अभी आप करोगे तो नोट करोगे, एक तो सुबह उठते ही हो जाएगा और दिन में 2-3 बार हो ही जाता है, तो 4-5 बार ही हो जाता है। 4 बार ही होता है, मतलब मैक्स, इससे ज्यादा नहीं होता है। हाँ, 4 तो देखो, आप होता ही एक है, चीज नो को डाउट। समझ लो कि 4 बार से ज्यादा यूरिन आना एक दिन में का मतलब है कि डायबिटीज या ब्लड प्रेशर होगा। तो 4 इज परफेक्टली ओके। 4 का मतलब है कि आपको जब तक 4-5-6 के आसपास रहते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं। मतलब 3 से 6 के बीच में रोटेट करता है ना, कभी 3, कभी 4, कभी 5, तो वो एकदम परफेक्ट है। और मुझे जिस पता दिन नहीं। जब मैं हाइड्रेशन करता हूँ 1-1 घंटे वाला, हाँ, तो फिर ये होता है कि वो 5-6 बार होता है, बस इससे ज्यादा हाँ, नहीं आता। ठीक है, वो उसमें कोई और दिक्कत नहीं है। सी, मैं एक बार बताऊँ, एक बार मैं यूरिन की फ्रीक्वेंसी के ऊपर कर रहा था। वो पता नहीं कहाँ से मेरे को वेबसाइट मिलती थी और दोबारा तो नहीं मिलती वो, पर उसमें एक कुछ ऐसा था कि मुझे ये लगा कि यूएस गवर्नमेंट का ही या हेल्थ डिपार्टमेंट की कोई वेबसाइट है, वेयर इन ये पढ़ा था कि 4 बार से ज्यादा इस सिम्टम की आपको कोई भी क्रोनिक बीमारी हो सकती है।
रात को 4 बार से उठना, ज्यादा? हाँ 4-5 बार से ज्यादा। और ये जो रात को उठना होता है ना पेशाब के लिए, दिस इज सिम्टम कि आप कोई ना कोई क्रोनिक लंबी बीमारी होने वाली है। बट सर ये जो इंटेस्टाइन वाला जो है, एब्डोमेन वाला एरिया, ये सर इसके चक्कर ये गैस से निकल नहीं रही है। तो मैं सोच रहा हूँ कि 1-2 दिन ये पैंटॉप खा के देख लूं क्या। अच्छा तो मैंने कि ये भी नहीं आप वो कर लो ना, फास्टिंग कर लो ना एक दिन। फास्टिंग कर लेता हूँ। हाँ उसका ज्यादा बेनिफिट होगा। फास्टिंग में सर एक टाइम खा लूंगा, है ना, पूरा नहीं खाऊंगा। आप शुरू करो, आपको 1 महीना हो चुका है। लोगों को 6 दिन के बाद, 5 दिन के बाद, क्या स्टार्टिंग में तो लोग 70 साल के लोग कर लेते थे 36 घंटे तक बिना खाए पिए। उसके बाद में भी कहते थे एनर्जी लेवल इज गोइंग अप। अगर आप वॉक एंड रेस्ट को करते हो फास्टिंग के साथ में, तो आपका एनर्जी लेवल शूट अप करेगा, आपको भूख प्यास कुछ नहीं लगेगा, आप चिंता मत करो। और आप तो वैसे भी ओवर ईटर हो, तो ओवर ईटिंग में तो कोई दिक्कत ही नहीं आनी चाहिए आपको, बल्कि आपका पेट क्लीन अप हो जाएगा। ठीक और ये नमनेस वगैरह भी चली जाएगी। ठीक है सर, ठीक है। तो हाँ, ये पानी का इंटेक बढ़ा देता हूँ आज तो सर। अब क्या करूँगा, 11 बज गया। हाँ अभी बढ़ा लो, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं अभी बढ़ा लो 1-1 घंटे पे। हाँ 10-12 तो हो ही जाएंगे अभी भी, 10-11 बजे तक रात को सोते तक। हाँ करेक्ट। एक तो ले भी चुके हो खाने के साथ। हाँ एक तो पहले ले चुका हूँ। हाँ सही है। तो वो आप जो बता रहे हो वॉक एंड रेस्ट, 1 घंटा वॉक एंड रेस्ट करो एंड देन 1 घंटा रेस्ट एंड प्रॉपर, मतलब, और फिर उसके बाद फास्टिंग वाले दिन कर लीजिएगा। हाँ तो वो ज्यादा इफेक्टिव है, राइट। ओके। तो अभी आप सर अकेले ही शिफ्ट कर गए हो? कल मैंने आपका वीडियो देखा, वो लाइव जो था। नहीं सर, लाइव तो मैं तो अभी देखा हूँ। लाइव जो भी कल वाला है, क्योंकि ऑफिस का काम रहता है ना, आप आते हो लाइव तो रात में आते हो, तो उस टाइम पे तो मेरा ऑफिस का काम रहता है। तो अभी मैं देख रहा था। और एक आपका एक पुणे वाले बंदे से जिसमें आपने बात किया था, तो वो भी पुणे का कोई था ना, जिसका कोई इश्यू था इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग वाला, तो आपने डाला वो। 62 ईयर ओल्ड पर्सन। हाँ करेक्ट। तो ये वही देख रहा था मैं, वही सर। अब चलिए सर करते हैं फिर, ये फॉलो करता हूँ। और फिर अब देखिए शायद मोस्ट प्रोबेबली मेरे हम लोग के भी ऑफिस खुलने ऑलमोस्ट ओपन तो हो गए हैं, लेकिन अब देखते हैं कब हम लोग को बुलाते हैं ये लोग। तो एक बार तो आना ही होगा, तो फिर एक बार आपसे इन पर्सन ही मिलेंगे। अच्छा आप गुड़गांव में आपका किधर, अभी आप कहाँ पे बता रहे थे? वो 17 ना? 79। ये टोल के बाद एक फ्लाईओवर आता है, उसके बाद सेकंड फ्लाईओवर से लेफ्ट लेकर फिर लेफ्ट टर्न, मतलब फ्लाईओवर के साइड में से लेकर नीचे से उसके बाद एक लेफ्ट टर्न आता है। वो लेफ्ट टर्न आगे अंदर 2 किलोमीटर के बाद है, सीधी सोसाइटी कौन सी है? ये है MEPSCO, MEPSKO, माउंट प्ले। MEPSCO माउंट प्ले। अच्छा, ये और एरिया कौन सा है? गुड़गांव सेक्टर 79 है ये। और बेसिकली प्रॉब्लम सिर्फ एक आती है मेजर, वो आती है उसकी क्या कहते हैं, टोल की। पर टोल की तो प्रॉब्लम तब है शायद जब आप कार से आ रहे हो। आप क्या मेंटेन करते हो? मैं तो सब कुछ नहीं करता हूँ, मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ओला उबर ही करता हूँ। अच्छा। तो वही कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा तो ज्यादा टाइम तो वहाँ में रहता ही नहीं हूँ ना, जनरली वर्क फ्रॉम होम ही चल जाता है मेरा यहाँ पे। ठीक है सर, अभी मैं यही फॉलो करता हूँ और फिर आपको 2-3 दिन बाद फिर आपको बताता हूँ। ठीक है सर, ओके, थैंक यू।